आज भी नई वीडियो के साथ आ चुके हैं दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को पूरी देखना। ये कस्टमर का लैपटॉप आता है, इसमें साउंड की प्रॉब्लम थी, साउंड नहीं आ रहा था। इसमें हमने बोर्ड भी चेक कर लिया था, तो ये आईसी की दिक्कत निकली थी। आईसी से 5 वोल्ट नहीं निकल पा रही थी, मतलब आउट नहीं करती थी 5 वोल्ट। तो हम आईसी को रिप्लेस करते थे। हमारे पास सेम बोर्ड था, सेम बोर्ड से निकाल के हम आईसी को निकाल लेते हैं। पहले पेस्टिंग कर लेते हैं सोल्डरिंग आयरन से कि आईसी अच्छे तरीके से चिपके। तो हम साफ़ सफाई कर लेते हैं ताकि कोई डस्ट वस्ट ना रहे। तो हमने ये आईसी रिप्लेस कर दिया सेम बोर्ड से निकाल के। अब हम इसकी देखो अच्छे तरीके से लगी। हम इसकी साउंड चेक करेंगे स्क्रीन पे जाके। इसको हम पैक कर लेते हैं। पहले ये साउंड आ गई है, इसमें चेक कर सकते हो आप। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। पूरी वीडियो देख